एक समय शुंभ और निशुंभ दो हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था यह सारा जहां। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासन छीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचा के, जंगल जंगल फिर रहे थे संकट से घबराकर। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूंगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़ के सभी। लगे कहने ए मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी धात्री व रुद्रा है तू है चंद्र रूपा तू सुखदायनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी। है बेअंत रूप और कई नाम है, तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है। तू ही अपने दासों की रखवार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार। देवन की पुकार जगदम्बे वहां पर आ जाती है उनकी पुकार सुनकर, और वहां पर वो पार्वती का रूप धारण करके आती है। वो गंगा जल में स्नान करके भगवती जो होती हैं वो देवी कहने लगती हैं किसका ध्यान कर रहे हो। तभी वहां पर शिवा प्रकट होती है और तत्काल पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल शिवा ने कहा मुझको है ध्या रहे, यह सब स्तुति मेरी ही गा रहे हैं। शुंभ और निशुंभ से डराए हुए हैं और शरण में जो है वो हमारी आए हैं। तो शिवांश से बन गई अंबिका, जो बाकी रही वो बन गई कालिका। और धरे शैलपुत्री ने ये दोनों रूप, बनी एक सुंदर और एक बनी स्वरूप। महाकाली जग में जो थी वो क्या होने लग गई, विरचने लगी, और अंबे हिमालय पे ही रहने लगी। तभी जब माता हिमालय पर बैठी हुई थी, तभी चंड और मुंड आए वहां, विरचती पहाड़ों में अम्बे जा। अति सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुंभ महाराज जी से कि देखिए एक सुंदरी आज ही चढ़ी सिंह पर, सैर करती हुई हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो भाल लो, रत्न है त्रैलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद हो, मगर सुंदरी बिन तो वो बेसूध है। वो बलवान राजा है किस काम का, न पाया हो साथी आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओगे तो मानेंगे हम। ये सुनकर वचन शुंभ का दिल बढ़ा। वह जो था असुर सुग्रीव से यूं कहा, जाओ देवी के से जाके जल्दी कहो कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति युद्ध दुनिया के सरताज ने। वह कहता है दुनिया का मालिक हूं मैं, इस त्रिलोकी का प्रतिपालक हूं मैं। रत्न है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सर झुकाए मुझे, सभी विपदा अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम स्त्री रत्न को, क्यों नष्ट करती हो सुंदरताई को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, न भटकोगी वन में न दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिला न विषय जो सुख आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दूत की बातों पर दिया देवी ने न ध्यान, कहा डांट कर सुन रे मुंह खोल के कान। सुना मैंने वह दैत्य बलवान है, वह दुनिया में शहजोर धनवान है। सभी देवता हैं उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। ये माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना ये भी षष्टि का पालक है वो, मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है। तभी ना असुर का हुक्म माना है, जिसे जग में बलवान पाऊंगी, मैं उसे कंत अपना बनाऊंगी। जो है शुंभ ताकत के अभिमान में, तो भेजा उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुंदरी ना यूं कर अभिमान, शुंभ निशुंभ है दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका न कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दी दूत से बंद करो उपदेश, जाओ शुंभ निशुंभ को दो मेरा संदेश। दास कहे दैत्य को वह फिर कहना आए, युद्ध की प्रतीक्षा मेरी देना सब समझा। दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए, सुनकर सब वृतांत को हुआ क्रोध से लाल। धूम्र लोचन सेनापति बुला लिया तत्काल, आज्ञा दी उस असुर को सेना लेकर जाओ। केशों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आकर शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललका, चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव कर तेरे कर दूंगा मैं ना। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दले, दुर्गा ने हुकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे से जुदा शरीर। माँ ने तीखे बाणों से वो वर्षा बरसाई,
दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी तो गर्जना लाखों लिए संहार, सीने ते यू दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चहुतरफा था फिर रहा जगदम्बे का शेर। ध्रुवमोचन और सेना के मरने का सुनहाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंडमुंड तब दैत्यों ने बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीत अगर ना आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अंबे को कितनी बलशाली है, जिसने मेरी सेना यह सभी मार डाली है। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, इन्हें ले जा रही मरने को तकदीर। चंड मुंड चतुरंगणी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी से चले करने दो हाथ। गए हिमालय पर जभी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी मां अंबिके खड़ी वहां मुस्काए। लिए तीर तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अंबा की आंखों में भरी जो लाली, निकली दुर्गा के मुंह से तभी काली। महाकाली अष्टहास कर गर्जी तब दैत्यों पे धाई, मार धाड़ करके कीनी असुरों की सफाई। पकड़ पकड़ कर बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पांव नीचे पीस दिए लाखों मतवाले। रुंडों की माला में काली सीस पर हुए, कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चंडमुंड का नाश देख आगे बढ़ाए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड़क से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने, खप्पर भर भर लहू लगी दैत्यों का पीने। चंडमुंड का खड़क से लीना सीस उतार, आ गई पास भवानी के मार एक किलकार। कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य संहार, शुंभ निशुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चंडमुंड को मार कर आई हो तुम आप, आज से घर घर में होवेगा नाम तेरे का जाप। जो श्रद्धा विश्वास से पढ़े इसको। काली ने जब कर दिया चंडमुंड का नाश, सुनकर सेना का मरण हुआ निशुंभुदा। तभी क्रोध करके बड़ा आगे इकट्ठे किए दैत्य वो रण के सारे। कुलों की कुले असुरों की ली बुलाई, दिया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाई। चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के। आधा युद्ध और शुंभ थे दैत्य योद्धा, भरा उनके दिल में भयंकर क्रोध। असुर रक्त बीज को ले साथ धाए, चले काल के मुंह में सेना सजाए। मुनि बोले राजा व शुंभ अभिमानी, चला आप भी हाथ में धनुष तानी। जो देवी ने देखा नई सेना आए, धनुष की तभी दौड़ी माँ ने चढ़ाई। वह टंकार सुन गूंजे आकाश सारा, महाकाली ने साथ किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हर एक अंश से रूप देवी ने धारा, व निज नाम से नाम उनका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश देवी ब्रह्माणी, चढ़ी हंस माला कमंडल निशान। चढ़ी बैल त्रिशूल हाथों में लाई, शिवा शक्ति शंकर की जग में कहलाई। वो अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी, चली गरुड़ आई जो भी थी विष्णुवंशी। 12 अंश से रूप 12 ही आई, वह नरसिंह से नरसिंही कहलाई। ऐरावत चढ़ी जो इंद्र की शक्ति आई, महादेव जी तब यह आज्ञा सुनाई। सभी मिलके दैत्यों का संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द पार, प्रकटी देवी चंडिका रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ, बनो दूत संदेश है दैत्यों को पहुंचाओ। जीवित रहना चाहते हो जा बसे पाताल, इंद्र को त्रैलोक का दे ये राज्य समान। नहीं तो आय युद्ध में तज्जीवन की आस, इनके रक्त से बुझेगी महाकाली की प्यास। शिव को दूत बनाने से शिवदूती हुआ नाम, इसी चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम। दैत्यों ने शिव शंभु की मानी एक न बात, चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। असुरी सेना ने सभी ली सब शक्तियां घेर, चले तीर तलवार तब हुई युद्ध की छेड़। दैत्य पर जब देवियां करने लगी प्रहार, क्षण भर में होने लगा असुर सेना संहार। दशों दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार, नवदुर्गा का छा रहा था वहां तेज अपार। सुन काली की गर्जना हुए व्याकुल वीर, चंडी ने त्रिशूल से दिए कलेजे चीर। शिवदूती ने कर दिए भक्षण कई शरीर, अंबा की तलवार से कीने दैत्य धीर। यह संग्राम देख गया दैत्य खींच, तभी युद्ध करने बड़ा रक्तबीज। गदा जाते ही भारी बलशाली ने चलाए कई प्राण बाण, तब तकाली ने लगे तीर सीने से वापस फिरे। रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे, रुद्र दैत्य का जब जमीन पर बहा, हुए प्रकट फिरे दैत्य भी लखवा। फिर उनके रक्त जितने भी गिरे, उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। ये बढ़ती हुई सेना देखी जभी तो घबरा गए देवता भी सभी।
कि विकल हो गई ये सब शक्तियां। तो चंडी ने कहा, मालिक महाकालिका से कहा करो अपनी जीभा का विस्तार तुम, फैलाओ ये मुंह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे वो धरती के बदले जुबां पर पड़े। लहू दैत्यों का सब पी जाओ तुम, ये लाशों के भक्षण किए जाओ तुम। ना इसका जो गिरने लहू पाएगा, तुम्हारा असुर निश्चय ही जाए। इतना सुन महाकाली ने किया भयानक वेश, गर्ज से घबराकर हुआ व्याकुल दैत्य नरे। रक्त बीज ने तब किया चंडी पर प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध में चंडिका आगे बढ़कर आई, अपने खड़ग से दैत्यों की गर्दन काट गिराई। शीस कटा तो लहू गिरा, चामुंडा गई पी, रक्त बीज के रक्त से सके न निश्चय चीर। महाकाली मुंह खोल के ढाई दैत्य के रुधिर से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिरने न पाया, खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाची तब प्रसन्न को कालिका। असुर सेना सब दीन संहारी, युद्ध में भयो कोलाहल भारी। इस तरह चंड मुंड का हुआ नाश, देवता गण तब अति हर्षाए। धरियो शीश शक्ति पद आए, कर जोड़े सब विनय सुनाए। महामाया की स्तुति गाए, चंडिका तब दीनो वरदान, सब देवन का कियो कल्याण। खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, वरीय दास दिया शक्ति ने। यह पाठ जो पढ़े या सुनाए, मन वांछित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। तीन काल है सत्य है शक्ति का वरदान, न दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण।